Good morning students. In the last class we have completed a topic that is solving the poverty through the different poverty alleviation programs which is introduced by the government. Okay, so in the approaches of the poverty we are going to the third approach, that is meeting the minimum needs of the poor. Okay, the third approach to addressing poverty is to provide minimum basic amenities to the people. Okay, it is basically related to the providing the basic necessities of the people to improve his quality of the life and as well as increasing their standard of living. India was among the pioneer in the world to envisage that through public expenditure on social consumption needs, provision of food grains at subsidized rate, education, health, water supply and sanitation, people living standard could be improved. Program under this approach are expected to supplement the consumption of the poor, create employment opportunities and bring about improvement in health and education. This approach can be traced from the 5th 5-year plan. Even with expanded employment opportunities, the poor will not able to buy it for themselves all the essential goods and services. They have to be supplemented up to at least certain minimum standard by social consumption and investment in the form of essential food, grains, education, health, nutrition, drinking water, housing, communication and electricity. Three major programs that aims at improving the food and nutritional status of the poor are public distribution system, integrated child development schemes and midday meal scheme, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, Pradhan Mantri Gramodaya Yojana, Valmiki Ambedkar Awas Yojana are also attempts in the same direction. It may be essential to briefly state that India has achieved satisfactory progress in many aspects. Okay, so we have seen that India was among the pioneer in the world to envisage that through public expenditure on the social consumption needs. Okay, India kya thi, wo apne jo bhi kya thi, wo uske jo bhi minimum needs the, through the public expenditure government kya kari thi, public expenditure provide kari thi, expenditure kari thi ki jo bhi general public hai, normal public hai, means jo poor hai, unki kya ho, basic necessities जो भी है वो फुलफिल हो जाए, दैट द सोशल कंजप्शन नीड्स. ओके, प्रोविजन ऑफ द फूड ग्रेन एट द सब्सिडाइज रेट, मतलब गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कहाँ कहाँ पे कर रही थी, बेसिकली ऑन द सोशल कंजप्शन नीड. एंड द फर्स्ट वन इज गवर्नमेंट क्या कर रही थी, फूड ग्रेन्स प्रोवाइड कर रही थी सब्सिडाइज रेट पे, मींस जो रेट था उसका बहुत मिनिमम रेट था. एजुकेशन सर्विस प्रोवाइड कर रही थी, हेल्थ सर्विस प्रोवाइड कर रही थी, water supply, sanitation, people living standard could be improved. So government continuously doing the more and more expenditure to increase the standard of the living of the people, and the standard of the people could be improved. Unka jo standard hai wo kaise improved ho jaye, iske liye government ne kahan kahan, government has imagined that through public expenditure on the social consumption need. Government kya kar rahi thi, public expenditure kar rahi thi, jaise jo bhi consumptions hain, jo bhi need hain poor people ke, wo kya ho jaye, unki fulfill ho jaye. For that purpose what the government has done, they provided the food grain at the subsidized rate, education services, health service, water supply service, sanitation, and because of that the people, the standard of the poor people will be improved. Isse kya hoga, jo poor people hai unka standard improve ho jayega. Program under this approach are expected to supplement the consumption of the poor. Okay, jo bhi programs iske under kiye gaye the unse ye expect kiya ja raha tha ki jo bhi normally consumption of the poor, jo bhi poor ka consumption hai wo fulfill ho jaye, unko basic जो भी नीड है स्पेशली फॉर दी फूड ग्रेन्स वो फुलफिल हो जाए, इट ऑल्सो क्रिएट सम एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी. इसलिए गवर्नमेंट क्या करती, कंटिन्यूसली एक्सपेंडिचर कर रही थी कि कहीं ना कहीं एक्सपेंडिचर करेगी अगर गवर्नमेंट तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट होगा, सो दैट पीपल विल एबल टू डू दी मोर एंड मोर एम्प्लॉयमेंट एंड अल्टीमेटली दे विल गेट दी इनकम. सो इट ऑल्सो ब्रिंग अबाउट द इम्प्रूवमेंट इन हेल्थ एंड
education, okay, from the expenditure by the government. It also improved the health and education services for the poor people, okay. This approach can be traced from the 5-year plan, okay. ये जो ये सारे अप्रोचेस थे गवर्नमेंट ने, वो 5-year प्लान से ट्रेस किया गया. इवन विथ एक्सपेंडेड एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज द पुअर पीपल विल नॉट एबल टू बाई फॉर देमसेल्फ. मीन्स बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सपैंड कर दिया गया गवर्नमेंट ने, बहुत ज़्यादा सर्विसेज प्रोवाइड की, एक्सपेंडिचर किया, सो दैट स्टिल पुअर पीपल आर नॉट एबल टू बाई फॉर देमसेल्फ. वो अपने लिए कोई भी कमोडिटीज़ को बाय नहीं कर पा रहे थे. ऑल द इसेंशियल गुड्स एंड सर्विसेज, वॉट एवर द इसेंशियल गुड्स एंड द सर्विसेज, स्टिल द पुअर पीपल आर नॉट एबल टू बाय फॉर देमसेल्फ. दे हैव टू बी सप्लीमेंटेड अप टू एटलीस्ट सर्टेन मिनिमम स्टैंडर्ड बाई सोशल कंजप्शन एंड इन्वेस्टमेंट इन द फॉर्म ऑफ इसेंशियल गुड. उनको क्या कहा था, इन लोग को एक सप्लीमेंट एज अ फॉर्म ऑफ सप्लीमेंट दे हैव टू एटलीस्ट सम एक स्टैंडर्ड उनको प्रोवाइड करना था बेसिकली फॉर दी सोशल कंजप्शन. मीन्स उनको गवर्नमेंट के थ्रू ऐसे कुछ सप्लीमेंट उसके फेवर में कुछ प्रोवाइड करना था, सो दैट दे कैन एबल टू प्रोवाइड दी एंड फुलफिल दी देयर कंजप्शन एंड इन्वेस्टमेंट. मीन्स वो कुछ ना कुछ कंज्यूम कर सके एज वेल एज दे हैव इन्वेस्ट देयर मनी इन द फॉर्म ऑफ इसेंशियल गुड्स. ओके, वो किस पे इन्वेस्ट करेंगे, कि इसेंशियल फूड ग्रेन्स पे करेंगे, एजुकेशन पे करेंगे, हेल्थ पे करेंगे, न्यूट्रिशंस पे करेंगे, ड्रिंकिंग वाटर, हाउसिंग, कम्युनिकेशन सर्विस एंड द इलेक्ट्रिसिटी. ओके, सो गवर्नमेंट विल प्रोवाइड दी सम एक्सपेंडिचर्स एंड द गवर्नमेंट ऑल्सो सप्लीमेंट सम एटलीस्ट कंजप्शन नीड्स, सो दैट पीपल विल स्पेशली द पुअर पीपल विल इन्वेस्ट देयर मनी एंड परचेज द सम एसेंशियल गुड्स लाइक द फूड ग्रेन्स, एजुकेशन, हेल्थ, न्यूट्रिशन, ड्रिंकिंग वाटर, हाउसिंग एंड इलेक्ट्रिसिटी एक्सेट्रा. ओके, दीज मेजर प्रोग्राम डैट एम एट इम्प्रूविंग द फूड एंड न्यूट्रिशनल स्टेटस ऑफ द पुअर पीपल ऑफ द पुअर आर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन. ओके, देयर आर थ्री मेजर प्रोग्राम आर ऑल्सो स्टार्टेड और लॉन्च बाई द गवर्नमेंट टू इम्प्रूव दी स्टैंडर्ड ऑफ दी पुअर पीपल, इन विच इट इज़ द पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम. वी हैव ऑलरेडी स्टडीड वॉट इज द पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम. इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, ये भी एक स्कीम गवर्नमेंट ने लॉन्च किया. मिड डे मील स्कीम विच वी हैव ऑलरेडी स्टडीड दैट दी मिड डे मील वॉज स्टार्टेड इन द 2005, जिसमें क्या था, प्राइमरी एजुकेशन, जो भी चिल्ड्रेन प्राइमरी एजुकेशन लेने जा रहा है उनको फ्री मिड डे मील मिलता था. दे हैड इट हैज़ ऑल्सो वन ऑफ दी प्रोग्राम दैट द प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना. सो दीज ऑल आर दी वेज एम्प्लॉयमेंट, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, वाल्मीकि अम्बेडकर आवास योजना एंड ऑल्सो अटेम्प्ट इन द सेम डायरेक्शन. सो वाल्मीकि अम्बेडकर आवास योजना, इसमें क्या था कि जो भी पुअर पीपल है उनको क्या मिलेगा, आवास मीन्स होम, ठीक है, वो सारी फैसिलिटीज़ क्या है गवर्नमेंट उनको प्रोवाइड करेगी. इट मे बी इसेंशियल टू बी टू ब्रीफली स्टेट दैट इंडिया हैज़ अचीव सेटिस्फैक्ट्री प्रोग्रेस इन मैनी आस्पेक्ट. ओके, वी हैव ऑल्सो सीन दैट इंडिया हैज़ अचीव सेटिस्फैक्ट्री प्रोग्रेस, कि इंडिया का क्या है, सेटिस्फैक्ट्री प्रोग्रेस हुआ है इन सारे आस्पेक्ट में टू फुलफिल ऑल दीज सर्विसेज. ओके, सो we have already studied in the last, that is refer to the box 4.2. okay, what, so this program was the program is Pradhan Mantri Gramodaya Yojana, okay, PMGY. This program was introduced in 2001 mein ye launch hua tha, with the objective of the focusing on the village level development in 5 critical areas. Okay, the basic motive was to fulfill the village land development basically in the 5 critical areas. Jo bhi village mein people the unki basic jo needs hai unko fulfill karne ka, the first one is health service, primary education service, drinking water, housing and the rural roads, means unko house mile aur rural road mile, and the improving the quality of the life of the people in the rural areas. Okay, who are living the rural areas, the quality of the life of the those people should be improved. These 5 are included in the Pradhan Mantri Gramodaya
योजना. सो PMGY, PMGY मीन्स प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, इंक्लूड्स थ्री प्रोजेक्ट. ओके, इट इंक्लूड्स थ्री प्रोजेक्ट इन विच प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना मीन्स ही रूरल रोड्स, सॉरी इट रेफर्स टू दी रूरल रोड्स, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना ग्रामीण आवास डैट मीन्स हाउसिंग फैसिलिटी, एंड दी प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना रूरल ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट. ओके, सो इन दी प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना दीज थ्री प्रोजेक्ट आर ऑल्सो इंक्लूडेड, सो प्रोवाइडिंग दी बेसिक फैसिलिटीज फॉर दी पुअर पीपल इन दी रूरल एरियाज. ओके, सो इट हैज़ ऑल्सो सम अदर सिक्योरिटी, सोशल सिक्योरिटी प्रोग्राम विच इज़ लॉन्च बाई दी गवर्नमेंट. सो द गवर्नमेंट ऑल्सो हैज़ वराइटी ऑफ अदर सोशल सिक्योरिटी प्रोग्राम्स टू हेल्प अ फ्यू स्पेसिफिक ग्रुप्स. नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम इज़ वन सच प्रोग्राम इनिशिएटेड बाई दी सेंट्रल गवर्नमेंट. अंडर दिस प्रोग्राम एल्डरली पीपल हु डू नॉट हैव एनी वन टू टेक केयर ऑफ देम आर गिवन पेंशन टू दी सस्टेन देमसेल्फ. पुअर वुमेन हु आर डेस्टिट्यूट एंड वीडोज आर ऑल्सो कवर्ड अंडर दिस स्कीम. द गवर्नमेंट हैज़ ऑल्सो इंट्रोड्यूस फ्यू स्कीम्स टू प्रोवाइड हेल्थ इंश्योरेंस टू पुअर पीपल. ओके, सो गवर्नमेंट हैज़ ऑल्सो लॉन्च सम सोशल सिक्योरिटी प्रोग्राम्स बेसिकली फॉर दी नीडी पीपल. ओके, इट हैज़ नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम, इट इज़ ऑल्सो लॉन्च फॉर इनिशिएटेड बाई दी सेंट्रल गवर्नमेंट. ओके, इट हैज़ ऑल्सो लॉन्च बाई दी गवर्नमेंट. ओके, सो अंडर दिस प्रोग्राम एल्डरली पीपल मीन्स जो ओल्ड एज पीपल थे उनको क्या था, उनके पास अगर कोई भी ऐसा नहीं है कि जो उनकी टेक केयर कर सके तो उसको इस इन दैट केस दे हैव प्रोवाइडेड सम पेंशन. ओके, उन्हें क्या मिलती थी, रिटायरमेंट पेंशन मिलती थी टू सस्टेन देमसेल्फ, कि वो लोग एबल हों कि वो खुद को सस्टेन कर सके, वो किसी और पे क्या हो डिपेंडेंट ना हो, जो भी उनकी एक डिमांड हो वो दे आर एबल टू फुलफिल देयर डिमांड ऑल्सो. ओके, बिकॉज दे डोंट हैव एनी वन टू टेक केयर ऑफ देम. सो पुअर वुमेन ऑल्सो डेस्टिट्यूट, हु आर डेस्टिट्यूट मीन्स द वन हु आर डिपेंडेंट ऑन अदर्स और द नीडी, एंड दी ऑल्सो दी वीडियोज आर दी ऑल्सो कवर्ड अंडर दिस स्कीम. द स्कीम वॉज दी नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम इन विच द नीडी पीपल आर अंडर कवर्ड इन दीज स्कीम्स, एंड दिस स्कीम इज इनिशिएटेड बाई दी सेंट्रल गवर्नमेंट. द गवर्नमेंट हैज ऑल्सो इंट्रोड्यूस्ड फ्यू स्कीम्स टू प्रोवाइड हेल्थ इंश्योरेंस टू दी पुअर पीपल. ओके, सो गवर्नमेंट ने क्या किया था, कुछ और ऐसे स्कीम्स को लॉन्च किया था कि जो भी हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड कर सके फॉर दी पुअर पीपल. सो इट हैज़ फोर कॉम्पोनेंट्स, उसमें फोर कॉम्पोनेंट्स थे. फर्स्ट वन इज नेशनल ओल्ड एज पेंशन स्कीम. ठीक, इसमें क्या था, उनका इंश्योरेंस होता था. नेशनल फैमिली बेनिफिट स्कीम्स, नेशनल मैटरनिटी बेनिफिट स्कीम्स, ये जो भी प्रेग्नेंट वीमेंस होती हैं उनकी भी क्या होता था, इंश्योरेंस होता था. सो दीज ऑल ऑल्सो इंक्लूडेड इन दी स्कीम्स विच इज़ इनिशिएटेड बाई दी सेंट्रल गवर्नमेंट. एंड द लास्ट वन इज़ प्रधानमंत्री जनधन योजना, जो आप लोग बहुत ज़्यादा इससे फैमिलियर होंगे कि मोदी गवर्नमेंट में बीजेपी की गवर्नमेंट से ये क्या हो गया, प्रधानमंत्री जनधन योजना इज टू मच फेमस. ओके, इसमें क्या होता है, लेट्स सी, इट इज़ स्टार्टेड इन दी 2014. प्रधानमंत्री जनधन योजना इनकरेज पीपल टू ओपन बैंक अकाउंट टू इंटीग्रेट देम इनटू फाइनेंशियल इकोनॉमी. बिसाइड्स प्रमोटिंग सेविंग्स हैबिट, दिस स्कीम्स इंटेंड टू ट्रांसफर बेनिफिट ऑफ द गवर्नमेंट स्कीम्स एंड सब्सिडीज डायरेक्टली टू द अकाउंट होल्डर. ईच बैंक होल्डर इज इंटाइटल्ड टू ₹1 लाख एक्सीडेंट इंश्योरेंस एंड 30,000 लाइफ इंश्योरेंस. ओके, सो गवर्नमेंट ने क्या इनिशिएट किया था, प्रधानमंत्री जनधन योजना में जो भी पुअर पीपल हैं उनका क्या होगा, अपना एक बैंक अकाउंट ओपन करेंगे एंड इट इज़ डायरेक्टली इंटीग्रेटेड विद द फाइनेंशियल इकोनॉमी. मीन्स ये गवर्नमेंट के अंदर ही क्या होगा, अकाउंट होंगे. एंड बिसाइड प्रमोटिंग सेविंग हैबिट, इससे वो क्या होंगे, एक अगर वन साइडेड देख रहे हैं तो दे आर ऑल्सो इनकरेज टू सेव देयर मनी, कि अगर उनका अकाउंट रहेगा तो जो भी उनका एक्स्ट्रा मनी होगा, सरप्लस मनी होगा, दे हैव दी हैबिट टू सेव देयर मनी एज वेल एज
दिस स्कीम ऑल्सो फॉर द ट्रांसफ़र बेनिफिट ऑफ द गवर्नमेंट स्कीम. जब भी कोई गवर्नमेंट की स्कीम्स आएगी दैट गवर्नमेंट क्या करती है, कुछ मनी क्या करती है, ट्रांसफ़र करती है. आपने सुना होगा ये 6,000 मनी गवर्नमेंट क्या 3 इंस्टॉलमेंट में क्या करिए, जो भी फार्मर्स हैं उनके अकाउंट में क्रेडिट करिए. सो दीज ऑल आर स्कीम्स विच इज़ रन बाई दी सेंट्रल गवर्नमेंट. सो इट इज़ ऑल्सो बेसिकली फॉर दी पुअर पीपल, द वन हु आर लिविंग इन दी रूरल एरियाज, एंड इट इज़ ऑल्सो सब्सिडाइज डायरेक्टली टू द अकाउंट होल्डर. कि उनको क्या होगा, सब्सिडीज भी मिलेगी. ईच बैंक अकाउंट होल्डर इज़ इंटाइटल 1 लाख एक्सीडेंट इंश्योरेंस. कि हर एक अकाउंट होल्डर क्या है, उनको 1 लाख का एक्सीडेंट इंश्योरेंस है कि अगर उनकी एक्सीडेंट के थ्रू रन डेथ हो जाती है या कुछ भी हेल्थ से रिलेटेड हो जाता है, फॉर देयर ट्रीटमेंट दे हैव गेट दी फाइनेंशियल असिस्टेंस ऑफ रुपीज़ 1 लाख, एंड दे हैव ऑल्सो दी 30,000 लाइफ इंश्योरेंस. कि 30,000 का उनको लाइफ इंश्योरेंस भी मिलता है थ्रू दी प्रधानमंत्री जनधन योजना. ओके, सो इसमें बेसिकली क्या है कि हर एक जो रूरल पीपल हैं उनका अपना अकाउंट ओपन करना है. इसका बेसिक मोटिव यही है कि उनकी एक सेविंग की हैबिट भी होगी, और जो भी गवर्नमेंट की स्कीम से फाइनेंस मनी क्या होगा, ट्रांसफ़र होगा. तो इसमें क्या था, इंश्योरेंस के लिए बेसिकली होता था कि एक्सीडेंट के थ्रू उनका इंश्योरेंस होता था. तो 1 लाख का पर इंडिविजुअल इंश्योरेंस हुआ है, एज वेल एज 30,000 लाइफ इंश्योरेंस. कि उनका क्या है, 30,000 का लाइफ इंश्योरेंस भी है. सो दीज ऑल आर दी सम स्कीम्स और दी प्रोग्राम विच इज़ लॉन्च बाई दी गवर्नमेंट टू असिस्टेंस दी पुअर पीपल, एंड अल्टीमेटली इट लीड्स टू रिडक्शन इन दी पॉवर्टी. सो द लास्ट टॉपिक ऑफ योर चैप्टर 4 इज क्रिटिकल इवैल्यूएशन ऑफ द पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम. अब हमें क्या करना है, हमको क्रिटिकली इवैल्यूएट करना है. व्हाट वी हैव टू इवैल्यूएट, कि जो भी पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स आए गवर्नमेंट ने लॉन्च किया, इधर दे आर सक्सेसफुल और नॉट. वो सक्सेसफुल हुए कि नहीं हुए, ऐसा नहीं कि बस ये पेपर वर्क था, गवर्नमेंट ने बोल दिया कि ऐसे ऐसे होगा, और जब हम लोग प्रैक्टिकली देख रहे हैं तो ये हो रहे हैं कि नहीं. तो इसी को क्या करना है, वी हैव टू क्रिटिकली इवैल्यूएट करना है. क्रिटिकली मीन्स वी विल सी द पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव इम्पैक्ट ऑफ दी दैट टॉपिक. ओके, क्रिटिकली मीन्स कि हम पहले उसको पॉजिटिवली देखेंगे कि अचीवमेंट उसकी क्या हुई. आफ्टर दैट वी विल सी दी व्हाट इज़ द डिसएडवांटेज ऑफ दी एलिविएशन प्रोग्राम. ओके, सो पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम हैव बीन इवॉल्व इन अ पॉजिटिव मैनर. The percentage of the absolute poor in some state is now well below the national average. Yet, hunger, malnourishment, illiteracy, etc. continue to be a common feature in many parts of India. Let us study the achievement and shortcomings of the, it is called the PAP, that is Poverty Alleviation Programs. Okay? So, poverty alleviation, when we see the positive impact, it is too much contributed in the positive aspect. So the percentage of the absolute poor, okay, the percentage of the absolute poor is also decreased in some states, but not in all states. So still hunger, malnutrition, illiteracy are continue. Okay, still abhi bhi kuch aise states hain ki they are not able to decline all kind of social evils like hunger, illiteracy, malnutrition, still they are continued in the some state. So in this topic, what we have to study, we will study the achievement as well as the shortcoming of the poverty alleviation program. Okay, so what are the achievement of it? These program brought down percentage of the person below poverty line from 37.2% in 2004 and 5 to about 28% in 2011 to 2012. Wage rates has increased due to legislative measures taken by the government. The three approaches to combat poverty, that is growth oriented approach, specific poverty alleviation program, meeting the minimum needs of the poor, have been able to reduce poverty level of some extent. Okay, so we have seen that these program brought down the percentage of the person below poverty line from 37.2% to 28.28%. Okay, is jo sare
लॉन्च हुए डिफरेंट प्रोग्राम्स पॉलिसीज़, सो इससे ये देखा गया कि 37.2% बिलो पॉवर्टी लाइन थे 2004 and 2005 में, एंड इट हैज़ बीन डिक्रीज्ड इन 28% इन 2011-12, ओके, ओनली बिकॉज ऑफ द लॉन्चिंग ऑफ द और इंट्रोडक्शन ऑफ द सम पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम, ओके. सो ये रेट क्या हो गया, वो डिक्लाइन कर गया, एंड द वेज रेट इज ऑल्सो इंक्रीज, ओके. वी हैव ऑल्सो स्टडीड इन द 1948 द वेज मिनिमम वेज एक्ट वॉज ऑल्सो इंट्रोड्यूस इन विच ऑल द पीपल द वन हु आर स्किल्ड एज वेल एज दे आर नॉट स्किल्ड दे विल एबल टू गेट द मिनिमम वेज. सो ओनली बिकॉज ऑफ द सम लेजिस्लेटिव मेजर्स विच इज़ टेकन बाय द गवर्नमेंट द वेज रेट ऑफ द पीपल विल पुअर पीपल विल ऑल्सो बी इंक्रीज, ओके. एंड वी हैव ऑल्सो सीन दैट द देर आर थ्री अप्रोच ऑफ द सॉल्विंग द पॉवर्टी विच इज़ a growth oriented approach, poverty alleviation programs, meeting the minimum needs of the poor, it also reduce the poverty level to some extent. ki ye jo sare humne three approaches padhe, growth oriented, meeting the minimum needs of the poor, as well as the specific poverty alleviation program, iske through kuch jo poverty ka jo ratio tha wo kya hua hai, wo decline kiya in some extent, not in full extent, it is मोर एप्लीकेबल इन सम स्टेट, बट दी स्टिल दी सम स्टेट्स आर नॉट इन फुली इंकरेज एंड टू मच कंट्रीब्यूटेड एंड द पॉवर्टी रेट इज ऑल्सो नॉट डिक्लाइंड. एंड द शॉर्ट कमिंग्स ऑफ द पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स आर पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स हैव बीन नॉट एबल टू ब्रिंग चेंज इन द ओनरशिप ऑफ असेट process of production, improvement of basic amenities of needy. The three approaches, major areas of concern preventing successful implementation of PAP are, through the introduction of the PAP, poverty alleviation program, it does not change in the ownership of asset. That means ki abhi bhi jo asset hai, asset ka jo owner hai, usme to koi change hua nahi. दैट मीन्स जो रिच पीपल थे वो तो अभी भी रिच हैं, उसमें तो कोई चेंज नहीं हुआ. एज वेल एज प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन, जो प्रोसेस हो रहा है प्रोडक्शन का, कमोडिटीज़ को प्रोड्यूस होने का, इट ऑल्सो नॉट हैज़ बीन चेंज एज वेल एज द इम्प्रूवमेंट ऑफ द बेसिक एम्यूनिटीज़ ऑफ द नीडी. जो भी नीडी हैं उनकी जो इम्प्रूवमेंट है, बेसिक एम्यूनिटीज़ जो नीडी पीपल हैं, स्टिल दे आर नॉट एबल टू फुलफिल देयर बेसिक नीड्स. The three major areas of concern preventing successful implementation of the PAPs are, means जो implementation हुआ PAP का, basically for the three areas, उनके three जो main concern area यही हैं कि first one is due to unequal distribution of land and other assets, the benefit from the direct poverty alleviation program have been appropriated by the non-poor compared to the magnitude of poverty. And amount of resources allocated for these program is not sufficient. Moreover, these program depend mainly on the government and bank official for the their implementation. Since such official are ill motivated, inadequately trained, corruption prone, vulnerable to pressure from the from a variety and of the local elites, the resources are inefficiently used and wasted. Also, there is not non-participation of the local level institution in program implementation, okay. The basic problem which occurs, that is there is unequal distribution of land and other assets. जो भी assets थे और land थे उनका क्या हुआ, unequal distribution हुआ. The benefits from the direct poverty alleviation have been not appropriated, alleviation program have been appropriated by the non-poor, okay. So जो भी directly poverty के प्रोग्राम्स हो रहे थे वो नॉन पुअर को ज़्यादा इम्प्लीमेंट हो रहे थे. मींस जो ओनर है, जो ऑलरेडी जिसके पास जितना असेट है, उसमें तो कोई ऐसा नहीं हुआ कि उनके असेट में कुछ डिक्लाइनमेंट हुआ. सो दीज जो भी पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स हो रहे थे, दे ऑल आर मोर एंड मोर इम्पॉर्टेंट एज वेल एज मोर एंड मोर अप्रोप्रिएटेड फॉर द नॉन पुअर. सो जो पुअर के लिए होना चाहिए था वो कुछ पुअर के लिए हो ही नहीं रहा था, ओके.
Next one is compared to the magnitude of poverty, the amount of resources allocated for these program is not sufficient. अगर हम लोग क्वांटिटी और मैग्नीट्यूड की बात करते हैं पॉवर्टी की, तो जो भी रिसोर्सेज अवेल थे फॉर द पुअर पीपल वो उतने क्वांटिटी में थे ही नहीं जितने क्वांटिटी में रिसोर्सेज होने चाहिए टू रिमूव दी पॉवर्टी. ओके, नाउ द नेक्स्ट इज दिस प्रोग्राम डिपेंड मेनली ऑन द गवर्नमेंट. ओके, वी नो वेरी वेल कि ये जो सारे प्रोग्राम्स हैं वो किस पे डिपेंड कर रहे थे, गवर्नमेंट पे और बैंक पे. सो वी नो वेरी वेल कि हमारी गवर्नमेंट और ये जो बैंक्स है उनका क्या है, वो क्या है, वो इल मोटिवेटेड हो, वो इतना मोटिवेटेड नहीं होते हैं और वो इतना ज़्यादा इनकरेज नहीं होते हैं कि वो पुअर पीपल को लोन प्रोवाइड करें. उनको पता है कि हो मे भी ये पुअर पीपल मेरे को लोन जो भी है लोन लिया है वो पे बैक नहीं कर पाए. सो इससे क्या होगा, उनको लॉस होगा. और जो ट्रेंड नहीं होते, इनएडिक्वेटली ट्रेंड होते हैं, एज वेल एज दे आर करप्टेड, कि वो लोग लोन भी उनको प्रोवाइड करते हैं, गवर्नमेंट भी उन्हीं को ज़्यादा प्रेफर करती है जिनके थ्रू उनको पता है कि इकोनॉमिक ग्रोथ ज़्यादा होगा. दे आर नॉट टू मच कॉन्सनट्रेटेड ऑन दी पुअर पीपल, एज वेल एज दे हैव ऑल्सो प्रेशर फ्रॉम दी लोकल अथॉरिटी, कि जो भी लोकल अथॉरिटी उनका भी एक प्रेशर होता है कि वो खुद कहते हैं कि आप लोग उनकी ओर क्यों जा रहे हैं. मीन्स हमें तो ओवरऑल अपनी इनकम से मतलब होता है ना. दे आर ऑल्सो टू मच करप्टेड, उनको तो अपनी इनकम से होता है कि वो ऐसी जगह इन्वेस्ट करें और रिच पीपल को अगर देंगे तो उनको ज़्यादा प्रॉफिट होने की भी चांसेस है, बिकॉज जो भी रिच पीपल है वो ईजिली सारे जो लोन्स हैं और वो इकोनॉमिक ग्रोथ में उनका कंट्रीब्यूशन भी ज़्यादा होगा. सो दे आर ऑल्सो देयर इज नॉन पार्टिसिपेशन ऑफ द लोकल लेवल इंस्टीट्यूशन. जो भी लोकल लेवल के इंस्टीट्यूशन हैं वो भी क्या करते हैं, वो इक्वली पार्टिसिपेट भी नहीं करते हैं फॉर दी पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम. फॉर एग्जांपल सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, मनी को कह दिया कि हर एक जगह बोल दिया कि अब ये सेंट्रली क्या होगा, इम्प्लीमेंटेड होगा. और उन्होंने क्या कर दिया, बजट भी कर दिया और प्रोवाइड कर दिया कि हर एक स्टेट को इतना मनी मिलेगा फॉर दीज पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम. बट स्टेट्स क्या किए, वो करप्टेड थे, वो उतना मनी उनमें इन्वेस्ट ही नहीं किए. तो सेंट्रल गवर्नमेंट से भी आ रहा है. अब आपको पता है ये सुपीरियर टू इंपीरियर मीन्स वहाँ से मनी आ रहा है और नीचे जाके वो मनी बच नहीं रहा. तो दीज ऑल आर दी प्रॉब्लम्स, शॉर्ट कमिंग्स ऑफ दी पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम्स. ओके, सो गवर्नमेंट पॉलिसीज हैव ऑल्सो फेल्ड टू एड्रेस दी वास्ट मेजॉरिटी ऑफ दी वनरेबल पीपल हु आर लिविंग और जस्ट अबव द पॉवर्टी लाइन. लैक ऑफ एक्टिव पार्टिसिपेशन ऑफ द पुअर ऑल्सो बिकम अ हिंड्रेंस इन द सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दीज प्रोग्राम्स. देर वॉज अ लैक ऑफ अ प्रॉपर प्रोसेस ऑफ सोशल मोबिलाइजेशन एंड इनकरेजमेंट टू पार्टिसिपेट इन सच प्रोग्राम्स. ओके, सो गवर्नमेंट इज ऑल्सो फेल टू एड्रेस द वास्ट मेजॉरिटी ऑफ दी वनरेबल पीपल. मीन्स गवर्नमेंट ऑल्सो क्या कर रही है, वो फेल हो जा रही है कि इतने ज़्यादा जो वास्ट मेजॉरिटी है पुअर पीपल को, उनको एक मिनिमम लेवल तक पहुँचाने की. स्टिल पुअर पीपल भी इनकरेज नहीं है और दे ऑल्सो नॉट पार्टिसिपेटेड. ओके, कि वो भी पार्टिसिपेट नहीं कर रहे. अगर गवर्नमेंट उनको प्रोवाइड कर रही है कि आप अपना सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करो, आप कुछ अपना बिजनेस स्टार्ट करो या कुछ स्मॉल लेवल पे करो, तो दे आर नॉट पार्टिसिपेटेड एंड दे आर नॉट टू मच इनकरेज. सो दे आर दे दैट काइंड ऑफ पीपल विल ऑन दी बिलो दी पॉवर्टी लाइन और जस्ट अबव दी पॉवर्टी लाइन. ओके, वो कुछ करेंगे ही नहीं, वो इनका इतना इनकरेज ही नहीं है, इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं है कि वो कहीं इन्वेस्ट करें. सो वो क्या आते हैं, पॉवर्टी लाइन के या तो नीचे रह जाते हैं या जस्ट पॉवर्टी लाइन और जस्ट अबव दी पॉवर्टी लाइन. एंड दी लैक ऑफ एक्टिव पार्टिसिपेशन, उनका पार्टिसिपेशन नहीं होता. दीज वॉज देर वॉज अ लैक ऑफ प्रॉपर प्रोसेस ऑफ सोशल मोबिलाइजेशन. दे ऑल्सो नॉट सोशली मोबिलाइज फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, फ्रॉम वन पर्सन टू द अनदर पर्सन. वो क्या होते हैं, वो सोशली भी मोबिलाइज नहीं होना चाहते हैं कि वो अपने, अगर वो हैं कि अगर वो दे आर पुअर सो दैट दे आर हैप्पी विद दैट. कि वो उनको कुछ अपने आप को इनकरेज नहीं करना है, कि उनको मोबिलाइज नहीं करना है कि उनका भी क्या हो, वो सोशली थोड़ा ज़्यादा अफेक्टेड हो और सोशली अपलिफ्ट हो. मींस फ्रॉम लोअर लेवल टू दे शुड मूव टू द अपर, बिकॉज दे आर नॉट एक्टिवली पार्टिसिपेटेड इन ऑल द प्रोग्राम विच इज़ इनिशिएटेड बाय द गवर्नमेंट. ओके, एंड दे इनकर इन सच प्रोग्राम. ओके, बिकॉज दे आर नॉट टू मच इनकरेज्ड एंड दे आर नॉट प्रॉपरली
show their encouragement as well as participation for these programs. However, these programs have resulted in fail in percentage of the absolute poor in some states. Okay, we have also seen that the result is what we found, that the absolute poor in the some state is also increased. Jo absolute poor people hai. Absolute poor people mean the one who are not able to fulfill his or her basic minimum necessities. So it is also increased in some states like Orissa, Uttar Pradesh, Bihar. So abhi bhi kya hai, in states mein bahut zyada poverty hai. Poverty can be effectively eradicated when the poor start contributing to growth by their active involvement in the growth process. Poverty can be eradicated, means removed, when poor people also take the active participation and they are also encouraged to be a part of the economic growth. इकोनॉमी में हमारे पॉवर्टी तभी रिमूव हो सकती है जो पुअर पीपल है वो भी क्या करे, गवर्नमेंट के साथ एक पार्टिसिपेट करे और इनकरेज हो कि उन्हें कुछ करना है. उनके हेल्प से ही क्या हो सकता है, पॉवर्टी रिमूव हो सकती है. और दे ऑल्सो थिंक दैट दे आर ऑल्सो बी अ पार्ट ऑफ द इकोनॉमिक ग्रोथ, कि वो भी इकोनॉमिक ग्रोथ के पार्ट हैं. सो वंस वी आइडेंटिफाई पॉवर्टी स्ट्राइकन एरियाज एंड provide basic infrastructure such as school, hospital, road, IT services, training institution, etc., we will able to create employment opportunity. Okay, first of all, government ko kya karna padega, identify karna padega ki the areas where the poor people are too much, ki unki jo numbers hai wo poor people ke bahut zyada hai, aur government should invest their money for the infrastructure. गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेगा, सो दैट इट आल्सो इंक्रीज द एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट. व्हेन द गवर्नमेंट एक्सपैंड देयर मनी, इट विल आल्सो इंक्रीज द और जनरेट द एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज. ओके, सो गवर्नमेंट हैज़ आल्सो प्रोवाइड द बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर लाइक स्कूल्स, हॉस्पिटल, रोड्स, IT services, training institution, so that it will also create the employment opportunities which may lead to increase in the level of income, skill development, health and literacy. Okay, if the basic infrastructure are provided to the poor people so that they can also take the participation on, they are also too much encouraged to increase their level of income. It will also increase the income of the people. They are also able to take the education from the institutions, as well as they can also develop their skills and they also become the literate. Okay, so it is under the hand of the poor people so that they can also make a equal participation and active participation, and also they should be encouraged to be cope up with the government, and so that the poverty of the India will be declined. Okay, so it's all about the today's class, as well as it's all about the chapter 4. In the next class we will continue the chapter 5. We will start the chapter 5.